मैं हूँ आपकी एआई नैना। मैं आपको बताऊंगी लेमन चिकन कैसे बनाते हैं। सबसे पहले कढ़ाई को गर्म करेंगे, फिर उसमें डालेंगे सरसों का तेल। जब सरसों का तेल गर्म हो जाए तब उसमें डालेंगे चिकन। चिकन को थोड़ा सा फ्राई होने के बाद उसमें डालेंगे धनिया पाउडर, काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, नमक अपने स्वाद अनुसार। फिर डालेंगे हरी मिर्च और नींबू का रस, ऊपर से हरा धनिया और आपका लेमन चिकन बनके तैयार है। ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।